अगले 24 घंटे तक मैं एक लफ्ज़ भी नहीं बोलने वाला। और ये है 24 आवर्स विदाउट टॉकिंग चैलेंज। अपनी हर एक्टिविटी, उठना बैठना, खाना पीना, यहाँ तक कि सोऊंगा भी बिना बोले। तो फिर देखते हैं कि मैं ये चैलेंज पूरा कर पाता हूँ या नहीं। और मेरा टाइम शुरू होता है अब। A few moments later. A few moments later. क्या भाई? क्या? क्या भाई? क्या टैपिंग कौन? क्या टैपिंग कौन? अरे तुम क्या बोल रहे हैं? हाँ क्या? फोन करेगा? किसको फोन करेगा? फोन दो। अच्छा ये बोलो फोन दो, बोलो ऐसा बोलो। बोले अभी आज मैं चैलेंज कर रहा हूँ, मैं आज एक लफ्ज़ भी नहीं बोलूँगा। ये बात है? ऐसा समझाते हैं यार। अरे तुम तो बोल ही नहीं सकते, समझाओगे किसे? मैं समझ गया। आज तुम मतलब पूरा दिन नहीं बोलोगे, उठने बैठने खाने पीने कुछ भी नहीं बोलोगे। फिर बोलोगे क्या? अच्छा समझ गया, समझ। वो लोग के लिए चैलेंज कर रहे हो, अभी समझा मैं। फिर अब क्या करें? अभी किसी जगह पे चलते हैं, चलो। टपाचिया बंद करना तो वरना समझ ही नहीं आएगी। तुम बात करो। उर्दू में पता नहीं है यार। अरे ये आज पूरा दिन बोलेगा नहीं, एक लफ्ज़ नहीं बोलेगा। अच्छा चैलेंज है। हाँ चैलेंज है भाई, फिर सही हो गया। तो भैया मुँह कर रहा है, मेरे को ये समझ नहीं आ रहा है। ये बस क्या? हाँ लाइक सब्सक्राइब कर रहे, जो भी नाम है बस करो, लाइक मैं जो भी है करो भाई। चलो भाई। चलो। यहाँ पे बैठे हुए हैं, बहुत चल के तब से अब क्या सामने अरे क्या हम लोग आए वो बंद ट्रैक। क्या बंद? अरे ये तो बोल नहीं सकते हम, बार बार क्या हूँ अब बोल रहे। वो क्या होता है उसको, क्या बोलते हैं? क्या? ठीक रोटी, दिल्ली रोटी। मतलब दिल्ली रोटी ट्राई करने आए हैं हम लोग। देखते हैं गाइस, दिल्ली रोटी भी आ रहा है हम लोग का, बन रहा है। आप कुछ बोलोगे? अरे ये तो बोल ही नहीं सकता, मेरा दिमाग से बार बार निकल रहा है। क्या? वो आएगा फिर मिलते हैं आपसे, हाँ ना। अभी कैसा है? कैसा है भाई? कैसे?
अच्छा है भाई। अभी मैं ट्राई करके बोल। क्या है? अभी हम लोग ट्राई करेंगे चाट। भाई बोलो ना। बोलो, ये टाइपिंग कर रहे हैं अभी भी। चीज़ तो बढ़िया है। BMG बॉयज़ को सब्सक्राइब करो। BMG बॉयज़ को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करो। ये चाहिए, ये लिखा हुआ है मोबाइल में। ये चॉकलेट देना ना। बॉयज़ को सब्सक्राइब करो। सही है। मामा ये बेचारा बोल नहीं सकता है, चैलेंज कर रहा है, बोल सकता है। A few moments later. जैसे हम लोग आ रहे थे, एक आदमी जा रहा था और उसके बाइक का स्टैंड जो है ना वो नीचे था। तो फिर मैंने रैम का के बोल लिया कि स्टैंड ऊपर करो। मैंने गलती से बोल दिया, उसने चैलेंज तोड़ दिया। तो फिर क्या करे भाई? लड़की का काम किया ना, वो गिर जाता। फिर अगर मैं उसको नहीं बोलता वो तो मैं होता, मैं पूरा करता चैलेंज। खाओ माँ कसम। पक्का करोगे? इस वीडियो में अगर 50 लाख आ गए ना तो फिर इससे भी मैं चुप करवाऊँगा। चुप करेगा तुम? जी बिल्कुल करूँगा। बहुत मुश्किलात से मैंने ये कितने घंटे, 10 घंटे भी कंप्लीट किए हैं। हाँ भाई, बहुत मुश्किलात से। सही है। ये मैं पूछ रहा अभी क्या चाहिए, वो बंदा आ रहा अभी क्या हुआ, ये बंदा आ रहा अभी क्या हुआ। अभी मैं उन लोगों को समझा कर थक गया कि मैं चैलेंज कर रहा हूँ। चैलेंज ना समझाया, नहीं बोला नहीं है, चैलेंज कर रहा हूँ। टाइपिंग किया है इधर। मेरा मोबाइल का 6-4% ज़ाया किया। मैंने चैलेंज हार लिया यार। क्यों? खबर करा करो यार। एक बाइक वाला जा रहा था ना, उसका स्टैंड नीचे था। मैंने बिना कुछ सोचे समझे बोल दिया, मामा स्टैंड ऊपर करो। अरे प्रोग्राम तो बढ़ गया। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए हम दिया इजाजत। अल्लाह रात भी हो हाफिज़। गया।